क्या आप जानते हैं कि जब आप भूखे होते हैं तो पेट इतनी तेज आवाज क्यों करता है? ये मस्तिष्क और पेट की संचार आकांक्षा होती है। पेट के अंदर गैसों का चलना और मांसपेशियों की क्रिया। हमारा शरीर खाने की तैयारी में होता है। इस आवाज को बोरोबोरिग्मस भी कहा जाता है। अगली बार जब आपका पेट आवाज करे, समझ जाए कि ये खाने का संकेत है। अगर आप और जानना चाहते हैं तो सब्सक्राइब करें।